ये कबूतर मेरी लॉफ्ट पर बैठा ही था, तभी अचानक आसमान में खतरनाक शिकारी पक्षी आ गया। जैसे ही मैं लॉफ्ट पर आया, मैंने देखा एक बार का कबूतर काफी दूर से सीधा मेरी लॉफ्ट की तरफ आ रहा था। मैं चुपचाप नीचे बैठा रहा ताकि ये डरे नहीं, और कुछ ही सेकंड में ये मेरी लॉफ्ट पर आकर बैठ गया। ये कबूतर देखने में ही उड़ान का लग रहा था और इसकी फ्लाइंग भी बहुत जबरदस्त थी। और भाई मैं सोच ही रहा था कि ये जल्दी से मेरी लॉफ्ट का नया मेहमान बन जाए। तभी अचानक आसमान से एक शिकारी पक्षी बहुत तेजी से नीचे आ रहा था। उसने मेरी लॉफ्ट के पास किसी चिड़िया पर अटैक कर दिया।